सो फ्रेंड्स, आज हम चेक करेंगे अपनी बाइक की विदाउट मफरल साउंड, जो कि है RX 100 1998 का मॉडल है ये। आज हम इसका विदाउट मफलर हम इसका साउंड चेक करेंगे कैसा आता है। साउंड तो वैसे इसका बहुत लाउड रहता है। अब जाली इसकी हम निकाल देते हैं। बहुत लाउड साउंड है इसका।